نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا سيدي يا حبيب الله عزت و احترام کے لائق نمازی بھائی اور دوستوں بزرگوں اللہ رب العزت کا ذاتانہ مرتبہ شکر کہ جس کی توفیق سے درس قرآن کے ان بابرکت لمحات میں ہم سب حاضر ہیں دعا ہے کہ خالق کائنات یہ برکت والی گھڑیاں ہم سب کے لیے نجات اور بخشش کا ذریعہ فرمائے آج کا درس قرآن سورہ بقرہ کی آیت نمبر 158 اور 69 پر مشتمل ہے بڑا اہم ہی عنوان ہے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ کہ صفا اور مروہ یہ اللہ کی نشانیوں میں سے نشانیاں ہیں ہر باشعور مسلمان جانتا ہے کہ صفا مروہ یہ دو پہاڑوں کا نام ہے اور اللہ تعالیٰ نے ان دو پہاڑوں کو اپنی پیاری بندی حضرت اماں ہاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے قدم مبارک لگنے کی وجہ سے اپنی نشانیاں قرار دیا اور قیامت تک اس عظیم یاد کو اللہ تعالیٰ نے نہ صرف تذکرے کے طور پر یاد رکھا بلکہ وہاں پر سائن کرنا اور دوڑ لگانا یہ اللہ تعالیٰ نے حج اور عمرے کا حصہ بنا دیا حج اور عمرے کا حصہ بنا دیا نمبر ایک صفا اور مروہ ان دونوں لفظوں کے معنی کا جاننا ضروری ہے صفا اس پہاڑ کو کہتے ہیں کہ جو چٹیل اور پلین ہو یعنی چٹیل جو پہاڑ اور پتھر ہوتا ہے اس کو صفا کہتے ہیں اور جو کھردرا ہو نوکیلا ہو اس کو مروہ کہتے ہیں اور دوسرا معنی صفا کا کہ صفا پہاڑی کو صفا اس لیے کہتے ہیں کہ اس پہاڑی پر حضرت آدم علیہ السلام بیٹھے تھے اور آپ کا لقب ہے صفی اللہ آپ کا لقب ہے صفی اللہ تو آدم علیہ السلام کے صفی اللہ لقب کی وجہ سے اس پہاڑی کو صفا کہتے ہیں اور مروہ جو ہے یہ امراۃ سے ہے اور امراۃ کا معنی عورت ہوتا ہے تو اس مروہ پہاڑی پہ حضرت اماں حوا بیٹھی تھیں تو اماں حوا کی وجہ سے اس پہاڑی کا نام مروہ رکھا گیا یہ دوسری بات اللہ تعالیٰ نے خود ان دو پہاڑوں کو اپنی نشانی قرار دیا کائنات میں اور بھی بہت سارے پہاڑ موجود ہیں رنگ کے اعتبار سے بھی ہیں سبز اور خشک ہونے کے اعتبار سے بھی ہیں ہیرے اور جواہرات کے ہونے نہ ہونے کے اعتبار سے بھی ہیں صفا اور مروہ کی پہاڑیوں سے کہیں خوبصورت اور پہاڑ موجود ہیں لیکن اللہ تعالیٰ نے کسی اور پہاڑ کو اپنی نشانی قرار نہیں دیا صفا اور مروہ کو نشانی بنایا اس لیے کہ اللہ تعالیٰ قسم یہ کرتا ہے کہ جہاں پر اس کے پیارے بندوں کے نشان لگ جائیں جہاں پر اس کے پیاروں بندوں کی یادیں تازہ ہو جائیں اللہ تعالیٰ انہی جگہوں کو نشانی بناتا ہے جہاں پر اس کے پیارے بندوں کی کوئی یاد باقی ہوتی ہے بلکہ آپ پورے حج کے ٹاپک کو آپ کب اسٹڈی کریں تو آپ کو ہر مقام پہ جو ہے کسی نبی کی کسی اللہ کے
बरगुजीदा बनने की जो है वो याद जो है वो ताज़ा होगी। बस हिजरे असवद को सब चूमते हैं, सलाम करते हैं, क्यों? हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चूमा, बल्कि हजरत उमर फारूक ने तो यहाँ तक फरमा दिया था कि तू एक पत्थर है, ना तो नफा देता है ना तो नुकसान देता है, मैं तुझे इसलिए चूम रहा हूँ कि तुझ पे मेरे नबी मोहम्मद के लब लगे। अगर मेरे नबी ने ना चूमा होता तो मैं तुझे ना चूमता। ठीक, इसी तरह खाना खाता है, अब वहां पे ये नहीं है कि भाई अल्लाह वहां पे है या अल्लाह ताला की जात को वहां पर महदूद कर देना। ठीक है, वो भी अल्लाह का घर है, अल्लाह बजाते खुद नहीं है, लेकिन 1,24,000 अंबिया ने तवाफ किया। ठीक है, और तरह से सारी दुनिया से लोग जाते हैं इसलिए कि अल्लाह के नबियों ने वहां पे तवाफ किया है और उन्होंने अल्लाह को याद किया है, लबैक अल्लाहुम्म लबैक की सदा बुलंद की। मकाम इब्राहिम देखने तो उसको भी अल्लाह ताला ने कुरान में जिक्र फरमाया और उसको ये दर्जा इसलिए मिला कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उस पे खड़े होकर खाना काबा की तामीर फरमाई। तो बताने का मकसद ये है कि अल्लाह ताला उन मकामात को अपनी निशानियों का दर्जा दे देता है जहाँ पर उसके प्यारों की कोई ना कोई निस्बत और याद होती है। दूसरी अहम बात, इन निशानियों के कायम करने का फायदा क्या है, ये अल्लाह ताला ने ऐसा क्यों किया? बेशुमार उसकी निशानियां आता है तुम्हारे मजीद में आते हैं, वफी अनफुसे कुमाया, कि तुम्हारे अंदर मैंने अपनी निशानियां रख दी। अपने ऊपर गौर करो, अपने ऊपर देखो, किसने भेजा है, क्यों भेजा है, कैसे आए हो, कितनी देर के लिए आए हो, क्या लेके जाना है, क्या छोड़ के जाना है, अपने ऊपर गौर करो। वो तुम्हारे जिस्म का अंग अंग जो है वो अल्लाह ताला की निशानी के तौर पे तुमसे बात करेगा। मैं गौर करो, अल्लाह ताला ने ये निशानियां इसलिए रखी हैं कि हर बादशाह ये बात जानता है कि अल्लाह ताला हमारी इदराक, हमारी समझ, हमारी सोच से मावरा ज़ात है। आज तक कोई ऐसा इंसानी वजूद नहीं इस दुनिया पे आया जो रब की जात का इहाता कर सके, रब की जात का इदराक कर सके और दावा करे कि मैंने रब को समझ लिया। नहीं, ना हमारी आंख में ये ताकत कि उसको देख सके, ना कानों में ताकत कि उसकी आवाज को सुन सके, ना जुबान में ताकत कि उसको चख सके, ना हमारे ख्यालात का घोड़ा इस बुलंदी पर कि उसको समझ सके। ऐसा नहीं, जब अल्लाह ताला इतनी बड़ा और बड़ा साथ है कि ना हमारी समझ में आने वाली, ना हमारे समात में आने वाली, ना बसारत में आने वाली, अब अल्लाह ताला ने अपने होने का इजहार इन निशानियों से कर रखा है कि जो ये देखना चाहता है और जो ये जानना चाहता है कि वो रब से मिले, वो रब को देखे, वो रब की बरकत हासिल करे, वो रब तो उसकी पहुंच से मावरा है, वो अल्लाह की निशानियों के पास आ जाए, उन निशानियों के पास आ जाएगा तो यूं समझे कि उसने अल्लाह की बरकत हासिल की। अल्लाह ने अपनी बरकतें रहमतें वहां समेट के रखी हैं। और याद रखना, हम चूंकि मादी दौर के आदि हैं, जो दिल की आंख वाला होता है ना, दिल की आंख वाला, वो जब इन निशानियों के पास जाता है ना, वो सिर्फ ये निशानियां नहीं देखता बल्कि निशानियां बनाने वाले के जन्मों का दीदार करता है, दीदार करके ना। हजरत भाई अजीज मुस्तानी तीन मरतबा हज पे गए हुए वापस आ गए। हज पे जाने की आज के दौर की बात नहीं है कि टिकट लिया, जहाज का सफर किया, 3-4 घंटों में जो है वहां पर पहुंच गया, ऐसा नहीं था। घोड़े पर सवार गए या ऊंट पर सवारी करके गए या पैदल गए, दरिया के जरिए गए, कश्ती के जरिए गए, मुश्किल सफर करके गए, हज पे गए, अभी कोई काफला वापस नहीं आया, कोई हाजी वापस नहीं आया, आप जो है वापस अपने घर में आए। लोगों ने पूछा कि अभी तो हज का महीना भी नहीं आया, आप हज करके वापस आ गए? आप फरमाने लगे, मैं कोई काबा देखने थोड़ी गया था, मैं तो हज तब करूंगा जब मुझे वहां पे काबे वाला नजर आएगा, काबे वाला नजर आएगा फिर जाके हज करूंगा। दूसरी मरतबा गए वापस आ, फिर ये सवाल यही जवाब। जब तीसरी मरतबा गए ना, आप अपने बारे में खुद फरमाते हैं कि अल्लाह की इज्जत की कसम,
ना मुझे काबा नजर आया, ना मकाम इब्राहिम नजर आया, ना सफा मरवा नजर आई। मैं जिस इरादे से गया था, जहां जहां पे जाता मुझे अल्लाह ताला का जलवा नजर आया, अल्लाह का जलवा नजर आया। तो जब अहले मार्फत और अहले मोहब्बत और इश्क जाते हैं, तो उनका जाना और होता है, हमारा जाना बस फर्ज पूरा करना होता है। वो जब जाते हैं तो मार्फत और इश्क की आंख से जाते हैं। तो अल्लाह ने उनको इसलिए निशानी बनाया कि जो दिल की आंख वाला वहां पे आए, मुझे चूमना चाहे, वो इंद्रस्वर को चूम ले, मेरे घर का वो एक आशिक की तरह चक्कर लगाना चाहे तो वो तवाफ कर ले, वो मेरी मोहब्बत में मचलना चाहे और मेरी मोहब्बत में दीवानगी जाहिर करना चाहे तो वो आए सफा मरवा पे दौड़ लगा ले। वही जो जो निस्बतें वो हकीकत में रब ने रखी है, वो निस्बतें अल्लाह उसको इस मजाज के साथ जो है वहां पे अता फरमा देता है। ठीक, अब ये कुरान है, अल्लाह का कलाम है, इसका पढ़ना देखना सुनना वो हर एतबार से सवाब ही सवाब। और ये कलाम नाज़िल होकर हमारे पास पहुंचा है, तो जब कई वास्तों के बाद हम तक पहुंचा है, एक एक हरफ पे दस दस नेकियां मिलती हैं, अंधे दिल बीना हो जाते हैं, आंखें खुल जाती हैं, कान खुल जाते हैं, इतने वास्तों के बाद हम तक पहुंचा है और सदियां गुजर गई, इसकी बरकतें खत्म नहीं हुई, तो वो जो कलाम करने वाला रब है उसकी बरकतों का क्या, उसकी बरकतों का क्या। तो जब अहले ज़ौक इन चीजों को देखते पढ़ते हैं, तो वो फिर हमारी तरह ज़ाहिर से भी गहराई में जाते हैं, जिस तरह हज़रत ने फरमाया कि इन्न मिन हफ़िल कुरान ज़ाहिर व बातिन व फी कुल्ली बातिन सबा तौर, कुरान का एक ज़ाहिरी माना एक बातिनी माना, और हर बातिन के अंदर और साथ साथ बातिन, वो जो जितना उसमें होता लगाता जाएगा उतना जो है उसके सामने कुरान इल्म का नूर ज़ाहिर करता चला जाएगा। अल्लाह ने फरमाया सफा मरवा अल्लाह की निशानी है, फरमाया फमन हज्जल बैता, जो हज का इरादा करे, अबे तामरा या उमरा करे, फला जुना अलैही अत्तवाफा बिहिमा, उस पर कोई गुनाह नहीं है कि वो इन दोनों पहाड़ियों की दौड़ लगाए, सही करे। यानी हज का भी हिस्सा है, रुकन है, और उसके बाद उमरे का भी हिस्सा है। और यहाँ पर यह बात बतौर खास इसलिए बताई गई है कि जमाने जाहिलियत में इन दोनों पहाड़ियों पर जमाने जाहिलियत के लोग बड़ी औटपटांग वहां पे हरकतें करते थे, ठीक है, कि नापाक कपड़े वहां पे रख दिए, वहां पे बैठ के नहाने लग गए, वहां पे बैठ के बातचीत करने लग गए। तो इन चीजों को खत्म करने के लिए उस दौर के लोगों ने जो है वहां पे पाबंदी लगा रखी थी कि यहाँ पर जो है आना मना है, इसलिए मना किया गया था कि ये चीजें यहाँ से खत्म हो जाए कुछ अरसे के लिए। जब अल्लाह ने इस्लाम को फतह याबी अता फरमाई, इस्लाम को गलबा अता फरमाया, उन पहाड़ियों पे उन जाहिलियत के जमानों के लोगों का कब्जा खत्म हुआ, तो फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि अब इन पहाड़ियों पे कोई भी आता है दौड़ता है, ना सिर्फ उसकी दौड़ का अपने कबूल है, बल्कि अल्लाह उसको सवाब भी अता फरमाता है, और अपनी प्यारी बंदी की याद में उस दौड़ को कैद रखने वाला अल्लाह के अजर का हकदार भी बनता है। और फरमाया वमन ततवा खैरन, जो कोई मजीद वहां पे नकली काम करना चाहे, यानी उसने दौड़ लगा दी, वहां पे बैठ के तिलावत करे, दुरूद शरीफ पढ़े, इजाफी जो है अपना उम्रे और हज के अलावा वहां पे वो नफली एतबार से जो है वहां पे आना जाना चाहता है, तो फरमाएंगे उसके लिए और बेहतर है। ठीक है, अल्लाह के अंबिया के कदम लगे हैं, प्यारों के कदम लगे लगे हैं, पूरी दुनिया के मुसलमान वहां पे इत्तेहाद और वहदत का दर्स देने के लिए आते हैं, तो वहां पे जाए कोई मना नहीं। फरमाया इन्नल्लाह शाकिरुन अलीम, तुम्हारा रब अल्लाह शाकिर तुम्हारी बड़ी कदर करने वाला है, तुम्हारी बड़ी कदर करने वाला, यानी अल्लाह की सिफत है शाकिर, अल्लाह बड़ा कदरदान है, या उसकी कदरदानी का अंदाजा लगाए, एक हर पढ़ते हैं तो अल्लाह दस नेकियां अता फरमाता है, उसकी कदरदानी का अंदाजा करें कि रास्ते पे पड़े पत्थर को हटा देते हैं तो अल्लाह दो नफल नमाज का सवाब अता फरमाता है, उसकी कदरदानी का अंदाजा देखें कि रास्ते पे पड़े कांटे को हटा देते हैं तो अल्लाह अजर अता फरमाता है, उसकी कदरदानी का आलम यह है
कि थोड़ी सी नेकी, जरा बराबर भी नेकी करते हो, अल्लाह उसको इतना वसीम करके तुम्हारे लिए कदर करता है कि तुम्हारे घर भगवान में भी नहीं है। वो हदीस मुबारक आपने सुन रखी है कि वो सौ अफराद का कातिल तौबा करने के लिए जा रहा, सिर्फ इरादा सच्चा है, अभी की नहीं है, पहुंचा नहीं है। अल्लाह ने फरमाया जा तो तौबा के लिए जा रहा था ना, मैं ये नहीं देखता कि इसने किया क्या है, इसने इरादा तौबा का कर लिया है। अल्लाह फरमाते इसके लिए बख्शिश का ऐलान है। उसकी कदरदानी का आलम यह है कि कुत्ते को पानी पिलाने वाली एक मतलब है फाहिश औरत के लिए अल्लाह बख्शिश का ऐलान करवा दे। कदरदानी का अंदाजा करें, कयामत का दिन होगा, हदीस मुबारक में एक शख्स के लिए फैसला होगा कि इसके लिए दोजख का फैसला होगा। जब दोजख की तरफ जाना होगा तो आंख का एक बाल अल्लाह की बारगाह में अर्ज करेगा बारी ताला इसका फैसला बदल दे। मैं सिफारिश करता हूं एक बार आंख का एक बाल, पूरी आंख भी नहीं सिर्फ एक बाल, वो एक बार सिफारिश करेगा कि या अल्लाह तेरे नबी ने बताया था जो बंदा रब के खौफ में रोएगा और उसके रोने से उसके बाल भीग जाएंगे, उसके बाल में आंसू आ जाएंगे, अल्लाह अपने खौफ में रोने वाले एक आंसू की वजह से रोने वाले की बख्शिश फरमा दे। वो बाल गवाही देगा या अल्लाह मैं गवाही देता हूं ये तेरे खौफ में रोया था और मैं भीग गया था, मैं गीला हो गया था, मैं गवाही देता हूं या अल्लाह मेरी गवाही कबूल फरमा। अल्लाह उसके लिए दोजख का फैसला बदल कर अल्लाह उसके लिए जो है जन्नत के फैसले का ऐलान फरमा। कितना कदरदान, कितना कदरदान। अगर बेहिस्सी है तो आज हम में है कि वो बराबर नेमते करता चला जा रहा है और हम ना शुक्रे और ना कदरे बने हुए, वो बराबर नेमते करता चला जा रहा है और हमें उसकी तरफ आने का वक्त ही नहीं, वो बुलाता है हमें आने का वक्त नहीं। इसलिए उस वक्त से पहले कि जब तुम इस काबिल न रहो कि अल्लाह के घर में आ सको, इस काबिल न रहो कि चल सको, इस काबिल न रहो कि समझ सको, उस वक्त से पहले पहले उस कदर करने वाली जात की कदर कर, कदर कर। वो एक बुजुर्ग थे ना बगदाद में, बाजारों में जाके तबलीग करते, कहते लोगों अजान नहीं सुनते, आवाज नहीं सुनते, अल्लाह बुला रहा, अल्लाह बुला रहा। वो टाल देते अच्छा आएंगे आएंगे। फिर किसी ने पूछा कि तुम ये क्या रोज नारे लगाते हो और इनको बुलाते हो, वो अल्लाह वाला कहने लगा कि रब बुला रहा है और ये नहीं आ रहा, ये नहीं आ रहा। फिर कुछ अरसे बाद वो कब्रिस्तान में जाता है और वहां पे फिर वो पूछने वाला देखता है तो कहते हैं यहां पे क्या कर रहे हो, कहा कर कुछ भी नहीं रहा, मंजर देख रहा हूं कि कल बाजारों में जब मैं इनको बुलाता था तब रब मान रहा था कि ये आए, इनके पिछले माफ करके इनके लिए बख्शिश का रास्ता आसान कर दूं, कल ये नहीं आते थे, रब मानने के लिए तैयार था और आज ये कब्र वाले आने के लिए तैयार है पर वो नहीं मान रहा, वो नहीं मान। उस वक्त से पहले कि जब वो ना माने हम उसकी कदर करना सीखें अल्लाह के अहकाम की, उसकी जात की, जब वो पल पल हम पे मेहरबान है तो फिर इंतजार किस चीज का, फिर हीले बहाने किस चीज के। फरमाया इन्नल्लज़ीना युक्तमूना मा अनज़लना मिनल बय्यिनाति वल हुदा, वो लोग के जो हक बात को छुपा लेते हैं उसमें से जो अल्लाह ने नाज़िल किया, मिन बादि मा बय्यिना, जो अल्लाह ने बयान किया लिखना से लोगों के लिए फिर किताब किताब में, कितना आजाब है उलाइक यलअनुहुमुल्लाह, अल्लाह उन पे लानत करता है, व यलअनुहुमुल्लाहून, और लानत करने वालों की भी लानत होती है। ये यहूदी उलमा का तरीका था कि वो जानबूझ के हक बात छुपा लेते थे, उनको पता था मोहम्मद अरबी आखिरी रसूल बन के आए, उनको पता था उस पे कुरान नाज़िल होगा, उनको पता था कि जब आखिरी रसूल आएगा तो सबके मामला खत्म हो जाएंगे और वो हमारे लिए काबिल तस्लीम होगा, बताते नहीं।
तो जो बंदा हक जाने और फिर उसको बता न सके तो अंदर की तरफ लानत है, अंदर की तरफ। और हर दौर में ऐसे दो उलमा के तबके रहे हैं, उलमाए सू और उलमाए साले, बुरे उलमा नेक उलमा। और उलमाए सू जो है वो है कि जिनके बारे में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मैंने मेराज की रात एक कौम की जुबानों को कटते देखा, मैंने पूछा कि अल्लाह ताला के कौन लोग हैं, तो मुझे बताया गया, ऐ हबीब ये आपकी उम्मत के वो उलमा है जो लोगों में शक फैलाते थे, लोगों में शक फैलाते थे, और आपकी उम्मत के वो हैं कि जो कहते थे वो करते नहीं थे, जो कहते थे वो करते नहीं थे, और ये जो है हक बात को छुपाते थे, हक बात को, ये मिंबर और ये मुसल्ला, ये अल्लाह रसूल की तरफ से ये जिम्मेदारी है। यहां पे खड़े होने वाला अगर हक नहीं बता सकता, कब तक उसको इजाजत नहीं है इस पे वो खड़ा जिसके सामने सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रसूल की जात हो और वो हक बात बता सके, लोगों को डिटेल बता सके। तो जो हक बताने से डरे वो इस लायक ही नहीं है कि मुसल्ले मिंबर पे चले, चे जाए कि वो कौम का इमाम बन जाए, नहीं। अगर हक नहीं बयान कर सकता चुप कर घर में बैठ जाए। अल्लाह ने फरमाया जो हक जाने और बयान ना करे उस पे अल्लाह की भी लानत है और जो जो लानत करते हैं उस सब की लानत है। और लानत का क्या मतलब होता है, किसी को अल्लाह की रहमत से दूर करना, यानी लानत अल्लाह की नाराजगी की एक आखिरी हद है कि जब अल्लाह किसी पे लानत करता है तो इसका मतलब है उसको अपनी रहमत से दूर कर देता है। तो इसलिए आज की इन दो आयतें मुबारका में खुलासतन दो चीजें हमें नसीब हुई, एक तो अल्लाह ताला की निशानी का इज्जत और एहतराम, और दूसरा जो है हक बात को जानने के बाद उनको ना छुपाना जो है ये हमारे लिए बेहद जरूरी है। अगर कोई भी शख्स, अगर हम बहसियत मुसलमान बहसियत मोमिन इन दो चीजों को अपनी जिंदगी का हिस्सा बना ले और अपनी जिंदगी में इसको जगह दे कि अल्लाह ताला की जो निशानी है उनकी कदर करना, ये बराह रास्त अल्लाह की बरकतों को हासिल करना है, और दूसरा हक बात को जानने के बावजूद उसको छुपाना, ये अल्लाह ताला की नाराजगी को खरीदने के मुतरादिफ है। तो यकीनन हम बहुत सारे गुनाहों से और बहुत सारी बुराइयों से जो है अपने आप को बचा सकते हैं। अल्लाह की हुजूर इल्तिजा है कि अल्लाह ताला हम सबको अपनी निशानियों के साथ मोहब्बत अकीदत और हक बात को जो है सही तरीके के साथ बताने समझने और समझाने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आज की हमारी हाजिरी को अपनी बारगाह में शर्फ कबूलियत अता फरमा। मालिक जो दर्स हुआ, बयान हुआ, कुरान सुन्नत की बातें हुई, इनको अपनी बारगाह में शर्फ कबूलियत अता फरमा। मालिक हमें कुरान सुन्नत के मुताबिक अपनी जिंदगियां गुजारने की तौफीक अता फरमा। मालिक जो मुसलमान बीमार हैं उनको शिफाए कामिल आजिल अता फरमा। जो परेशान हाल हैं उनकी परेशानियां दूर फरमा दे। जो तंदरुस्त हैं उनको इसके हलाल फराख अता फरमा। ऐ मालिक अज़्ज़ोजल हमारे दिलों को नबी करीम अलैहिस्सलाम की मोहब्बत के नूर से मुनव्वर फरमा दे। ऐ मालिक अज़्ज़ोजल हमारी सोचों को, हमारी फिक्रों को तहारत अता फरमा दे। ऐ मालिक हमें अपनी ज़बान की, अपने कल्ब की हिफाजत करने की तौफीक अता फरमा। जब तक हमारी जिंदगी है नबी करीम अलैहिस्सलाम की इत्तिबा में गुजारने की तौफीक अता फरमा। ऐ मालिक जो दोस्त अहबाब
इस महफिल पाक का इंतजाम करते हैं, सबको अपनी बारगाह से जजाए खैर अता फरमा, मुफ्ती साहब को अपनी बारगाह से जजाए खैर अता फरमा। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम।